हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक ग्लू गन जो कि 20 वाट का ग्लू गन है। मैंने इसे फ्लिपकार्ट से मंगाया है फ्रेंड, जो कि मुझे काफ़ी सस्ता लगा। इसको मैंने 149 रुपये में परचेस किया है। आप भी चाहे तो इसे परचेस कर सकते हैं फ्रेंड। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाके इसे बाय कर सकते हैं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। ये रहा फ्रेंड हमारा ग्लू गन। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं। ये है ग्लू स्टिक जो कि मुझे इस ग्लू गन के साथ फ्री मिला है, जो कि 15 ग्लू स्टिक है। तो चलिए इसे भी साइड में रख लेते हैं। चलिए फ्रेंड हम इस ग्लू स्टिक के अनबॉक्सिंग को करते हैं। ग्लू स्टिक तो काफ़ी अच्छी है फ्रेंड, लेकिन ये थोड़ी सी पतली है क्योंकि मेरे बड़े वाले ग्लू स्टिक थोड़ा मोटा है। आप देख सकते हैं ये 80 वाट के ग्लू गन का ग्लू स्टिक है। आप देख सकते हैं कि ये छोटी वाली ग्लू गन है। आप चाहे तो बड़ी वाली भी ले सकते हैं। मेरे पास बड़ी वाली पहले से थी, इसीलिए मैंने छोटे वाले को परचेस किया है। वैसे तो ये ब्लू रंग का है, आप चाहे तो इससे ब्लैक, ऑरेंज और किसी भी रंग में ले सकते हैं। मुझे ये ब्लू रंग अपने वीडियो के लिए अट्रैक्टिव लगी, इसीलिए मैंने ये ब्लू रंग को ही चुना। ये ग्लू गन काफ़ी स्टाइलिंग और काफ़ी छोटी लग रही है। अब चलिए इसे खोलकर देखते हैं। यह ग्लू गन पकड़ने में काफ़ी अच्छी और काफ़ी छोटी लग रही है फ्रेंड। इसका वायर काफ़ी अच्छा है फ्रेंड, और इसका प्लग भी काफ़ी अच्छा है। ये है इस ग्लू गन का स्टैंड। तो चलिए जल्दी से स्टैंड को लगाते हैं ग्लू गन में। यहाँ पर लिखा है कि ये 20 वाट का ग्लू गन है फ्रेंड, और ये 110 और 240 वोल्ट में आराम से चलेगी। यहाँ पर हमें एक ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है और ऊपर की तरफ हमें एक एलईडी मिल जाती है। यह ग्लू गन प्लास्टिक की नहीं है फ्रेंड, ये अलग ही मेटल की है क्योंकि ये लगातार हीट होते रहती है। अब चलिए फ्रेंड हम इस ग्लू गन को और अपने पहले वाले 80 वाट के ग्लू गन के बीच थोड़ा सा कंपैरिजन को कर लेते हैं फ्रेंड। आप देख सकते हैं कि ये 80 वाट का ग्लू गन काफ़ी बड़ा है। इसका भी मैंने अनबॉक्सिंग इसी चैनल पर अपलोड किया है फ्रेंड, आप जाके उसे भी देख सकते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड ये ग्लू गन के सामने ये ग्लू गन काफ़ी छोटी है और ये काफ़ी अच्छी भी ग्लू गन है फ्रेंड। ये दोनों भी काफ़ी अच्छी है फ्रेंड, और इसका स्टाइलिंग भी देख सकते हैं। वन ऑफ का स्विच हमें सेम ही देखने को मिलता है, लेकिन एलईडी ऊपर नीचे देखने को मिलता है। यहाँ पर 80 वाट लिखा है, यहाँ पर 20 वाट लिखा है फ्रेंड। अब चलिए फ्रेंड हम इस ग्लू गन की टेस्टिंग को करते हैं और देखते हैं कि ये हमारे ग्लू स्टिक को कितने देर में हीट कर पाता है फ्रेंड। मैं इसका स्विच ऑन कर देता हूँ फ्रेंड। आप देख सकते हैं कि इसका एलईडी जल चुका है। जब तक से ये गर्म हो रहा है मैं इसका कुछ कैमरा शॉट्स आपको दिखाता हूँ।
2 मिनट हो गए फ्रेंड। अब चलिए इस ग्लू गन को निकाल कर देखते हैं ये ग्लू गन निकलता है कि नहीं। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन ये ग्लू गन नहीं निकल रहा है। मुझे लगता है कि और ये 2 मिनट लेगा फ्रेंड। तो चलिए इसे और 2 मिनट देते हैं फ्रेंड। अब तो 5 मिनट हो गए हैं। अब चलिए देखते हैं कि इसमें ग्लू गन निकल रहा है कि नहीं फ्रेंड अभी भी तो थोड़ा नहीं निकल रहा है। मुझे लगता है कि अभी नया है इसीलिए चारों तरफ ग्लू गन फेर रहा है। कब निकलेगा यार, निकल जल्दी। तो फ्रेंड देख सकते हैं कि ये ग्लू गन निकल रहा है और काफ़ी अच्छी तरीके से निकल रहा है। इससे काफ़ी पतली पतली मेल्ट होकर ग्लू गन निकल रही है।